हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ साज़ा रिशा और आप देख रहे हैं वाई वाट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, दुनिया के हर आदमी को तो मौत तो आनी है। कुछ लोग मरना नहीं चाहते और इतने सियाने भी नहीं होते कि भाई वो मौत के मुंह से बचकर निकल सकें। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भाई वो अपनी हरकतों की वजह से मौत के मुंह में जाके गिरते हैं। तो एक वीडियो हमें ये बात पता है कि भाई पाकिस्तान में वन व्हीलिंग का ट्रेंड बहुत ज़्यादा है। छोटे छोटे लड़के अपनी मोटरसाइकिलों को मॉडिफाई करके वन व्हीलिंग करते हुए नजर आते हैं। फरवरी 2019 में एहसन और अली ने वन व्हीलिंग करने के लिए इस्लामाबाद के करीब एक रोड पे उन्होंने वन व्हीलिंग रेस करने की कोशिश की, जिसमें वो दोनों पहले तो बहुत अच्छे खासे चल रहे थे। उन दोनों ने बहुत मजाकी चीज़ें करने की बहुत कोशिश की, बहुत अच्छे स्टैंड करने की कोशिश की, लेकिन मोटरसाइकिल करीब होने की वजह से मोटरसाइकिल अटक गई और उन दोनों का एक्सीडेंट हो गया और वो उन दोनों की डेथ हो गई। जैसे कि एक कार्टून में आप देख सकते हैं डेथ। और जब हम वहाँ पे पहुँचे तो वो दोनों मर चुके थे, पैरानी के जख्म लगे हुए थे। सिर्फ मस्ती और एंटरटेनमेंट के चक्कर में उन दोनों ने अपनी जान कुर्बान कर दी। अल्लाह हाफिज़।